हेलो दोस्तों, आज मैं आपको कॉकनट कफ सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो हिमालय आयुर्वेदिक कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। इस सिरप का प्रयोग सूखी खांसी, गले में खराश, एलर्जिक कफ आदि की समस्याओं के लिए किया जा सकता है। इस सिरप का प्रयोग किसी भी उम्र का व्यक्ति कर सकता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमें फॉलो करें, कमेंट करें। धन्यवाद।